ધર્મે કિસ વાત તમે ખુલો તો કમ સે કમ હલો હલો અસલામ વાલેકુમ જી હુઝુર અઝમત મિયા સાહેબ સે બાત હો રહી જી જી હઝરત મોહમ્મદ ફાદ રઝી બોલ રહા હઝરત કાનપુર સે જી બોલીએ જી હુઝુર વો તતીર થાનવીર જો નામ યાદ રઝવી હૈ હુઝુર ઉસને અપની કિતાબ દરમિયાની ઉમ્મત કે સવા 94 કો સરકાર સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વસલ્લમ કો બેબસ લિખા હુઝુર તો ઉસકે તાલુક સે કોઈ બયાન વાલ ક્યું નહીં હો રહા હુકમ મે ઇશારા ક્યું નહીં હો રહા હુઝુર ઉસકે તાલુક સે ઉસકી કિતાબે અરે તો હમને જિસ જો લોગ કહે રહે હૈ કે ઉન એસા લિખા હૈ કિતાબ મે તો કિતાબ તો નહીં ઇધર કભી ભી હુઝુર વો કિતાબ તો બરલી શરીફ સે હી બટ રહી હૈ ઓર ઇસ બાર ઉસે રઝી મે લડકે લાઓ તો યહાં ઉર્સે રઝવી મેં હુઝુર જામે તો રઝા વગેરે સ્ટોલ લગ કર બિક રહી હુઝુર દરમિયાની ઉમ્મત તો ઉસકો પડ કર યહાં હમારે જામે તો રઝા મેં તુમને દેખા સ્ટોલ જી હુઝુર હમારી બસ આઈ થી હુઝુર હમારી બસ જાતી ગોલટોલી મકબરે સે કાનપુર સે હમ લે કર આયે કિતાબ લેકર આયે કિતાબ તો અબ આકર મે દે દો હુઝુર તો યહાં પર ઇમામ પડ કર કહે રહે હૈ કી દેખો યે તો રઝવી હૈ તાદુશે ખલીફા હૈ ઓર નબી કો બેબસ કહે રહે હૈ ઓર કહે રહે હૈ ખા પી સકતે હૈ ઉલમા ઓર મજારો પર નહીં જાના ચાહીએ મતલબ તતીરો કે જો અકાયદે વો અપને અંદર લેકર યહાં ઉમ્મત કો ગુમરાહ કર રહા હૈ હુઝુર અરે તો તુમ યહાં પર આકે કિતાબ દો ના પડે અરે હુઝુર વો તો તુમા કી જિમ્મેદારી હૈ ના હુઝુર અબ આપ કે યહાં લગ રહા હૈ તો હુઝુર ઉસ કી જિમ્મેદારી યે ભી હૈ કે કિતાબે ઢૂંઢતે ફિરે ના અરે હુઝુર બતા રહે હો તુમ અરે નબી અરે હુઝુર આલા સરકાર ને રદ ફરમાયા વાદી દેવબંદી વા તો આવામ ને થોડી ના દિખાઈ હુઝુર વો તો ઉલમા કી જિમ્મેદારી થી સહી હૈ લેકિન કિતાબ તો દોગે હુઝુર નામ તો બતા દિયા ના હુઝુર દરમિયાની ઉમ્મત સફા નંબર 94 દરમિયાની ઉમ્મત કો આપ નહીં મિલ રહી હૈ બજાર મે યહાં પે તો હુઝુર હમારા કામ યે થા ના હુઝુર હમે પતા ચલી ઇસીલે તમને ફોન લગાયા હમારી જિતની હસબે ઇસ્તતાત હૈ હમને ઉતના કામ કર દિયા હુઝુર હા ઠીક હૈ આપ કિતાબ પોસ્ટ ભી કર સકતે હો બરેલી કે એડ્રેસ પે હમારે એડ્રેસ પે અરે હુઝુર આપ ચાહેંગે તો કરોડો કિતાબે આપકે ઘરો મે આ જાયેંગી હુઝુર અગર આપ ચાહેંગે તો અરે ભઈ કહે તો દિયા કહે રહે હમને બજાર મે નહીં મિલ રહી હૈ અરે નહીં દેખી આપ હમે ખબર કર રહે હૈ આપ ભેજ દો اور حضور اوزو تاشے کی کلپ آئی تھی کہ حضرت نے فرمایا تو کہ صرف فون سے کتاب فلا کتاب میں ایسا تو لکھا ہے جی حضور اور حکم تاتی کریے کیا چیز ہے جی کہہ دو کہ فلا کتاب میں لکھا ارے بھائی نہیں حضور ازری میاں کی بھی تو بات نہیں مانی جا رہی ازری میاں حضور ازری میاں کی تو بات نہیں مانی جا رہی ازری میاں نے کہا مجھے وہ فتوی دکھائے جائیں جن پہ دعوت اسلامی کے کفر کا فتوی ہے حضور اب تک نہیں دکھائے گئے حضور کفر کا فتوی دیا کب ہے دعوت اسلامی کا ارے حضور حضرت خود تاوشی نے فرمایا نا کہ اس کی عبارت اور کفر جاری ہے جو عید ہم کیوں مناتے ہیں کہاں پہ کہا بھائی ارے حضور کلپ عام ہے بالکل اور آپ نے ہی وہ سوال کو پڑھا ہے حضرت نے فرمایا مجھے اب تک وہ فتوے نہیں دکھائے جا رہے ہیں کون سے فتوے ارے جو مفتی شمشاد صاحب نے دیے بدایوں شریف کے جو ہیں اور کیا کیا نام ہے مفتی ایوب حضور یہ تو علماء کی بات ہے حضور آپ تو مرکز کے ہمارے ذمہ دار ہیں حضور جو مین لیڈ رہے گا جو لیڈ کرے گا قوم کو ان کو زیادہ پتا ہونا چاہیے ہم عوام کو تو جاہل ہیں ہم کو کیا پتا ہوگا آپ نے ساری کتابیں ہم نہیں پڑھ رہے آپ کہہ رہے ہو نا کتاب میں ایسا ہے جی تو وہ بھیج دو تو حضور قاری ارشاد صاحب نے تو کتاب فائل تھما دی تھی نا حضور کس کو تھما دی تھی حضور تاب شریعہ کو اور عاشق کشمیری صاحب جو ہیں ان کو نہیں بات ہے میری ان سے رات بات ہوئی میں ان سے بھی کہا میں نہیں کر سکتا حضرت ہمارے دل میں درد یہ ہو رہا ہے کہ کیا کہتے ہیں تمام نبی کو بے بس ہمارے دل کا درد جو ہے وہ نکالو تو نکالا یہی تو ہے حضور سرکار گدی شریف ہے امت میں جب فتنے ظاہر ہوں تو عالم پر فرض ہے اپنا علم ظاہر کرے حضور عالم پر فرض ہے اپنا علم ظاہر کرے امت قوم پر فرض نہیں ہے جو عوام ہے حضور عالم پر فرض ہے حضور کتاب دے گا نہیں دے گا ارے حضور کتاب تو آپ کے ہی وہاں سے بکھری ہے نا اس سال سے حضور جہاں پہ آپ کا آپ ارے حضور آپ کے یہاں سے ہی تو کتاب بک رہی ہے اب آپ اس کو دیکھیے نا حضور بھائی کہاں بک رہی ہے تو میں کہہ رہا ہوں ارے حضور میں خود خرید کے لایا حضور میں خرید کے لایا درمیانی عمر جھوٹے ہو اللہ کی قسم اللہ اس کے رسول کو گواہ بنا کے بول رہا ہوں حضور ہمارے جھوٹے ہو جھوٹے ارے جھوٹے ہو ارے بھائی تمہارے پاس کتاب ہے تو میں اس کی کر کے بھیج دو سیدھے سیدھی بات ہے تو میں حضور بتا تو رہا ہوں بھیجنا کیا جتنی میری حسب استطاعت ہے میں نے آپ تک اتنی اطلاع دے دی نا حضور اب آپ اس کو ڈھونڈیے کہاں ہے کتاب کس نے لکھا تمہارے پڑھنے کی کتاب نہیں ہے وہ
नहीं तो हुजूर बिक क्यों रही जब हमारे पढ़ने की नहीं, और वो भी मरकज से। अरे तो कहाँ बिक रही है ये तो बता दे, कौन सी दुकान बिक रही है? और हुजूर जामेतुर रजा में तकरीर करके गया, बताइए आपकी मौजूदगी में तकरीर करके गया, बिल्कुल सही। अरे उर्से रजवी में हजर तकरीर तो करी थी ना, उसमें आप भी मौजूद तो थे। करी थी हमने मालूम है। और क्यों तो हुजूर जो नबी को बेबस कहे वो मौजूद कैसे हुआ स्टेज पे? तो कहा था ये तो किताब भेज दे। और हुजूर जरताब मियां, सैयद हुसैनी मियां, बुरहान रजा साहब, तमाम लोगों ने बताया तो हुजूर? अरे हाँ तुम्हारे उनसे भी किताब भेज दो। अरे हुजूर किताब भेजना आप हजर आप भी तो ढूंढ सकते हैं ना हुजूर, आप अगर एक बार जुबान से बोलेंगे लाइन लग जाएंगी हुजूर। तुम्हारे पास किताब, मेरे पास किताब, तुम्हारे पास किताब है तुम भेज दो। तो हुजूर हम कहाँ से कहें, हमारे पास है। अब आप बताइए यहाँ पर आए थे कानपुर में, अफ्तारी भी थे तो हुजूर सारे लोग खड़े थे, अब आप वहाँ पर किसी से भी बोल लेते, आपको तो मसला पता है ना इस चीज़ का। अरे हजरत आप बताइए, आप खुद पता नहीं कर सकते तफीर से कि तुमने किताब लिखी कहाँ है वो दरमियानी उम्मत? मैंने उससे भी कहा कि किताब भेजो, उन्होंने कहा भेज दूंगा। आप क्यों कह रहे हो? बताइए कह रहा है भेज दूंगा हुजूर, उसके बावजूद भी जब वो मुल्दी में तो स्टेज पे कैसे आया हुजूर? कौन सा मुल्दी का चौकी? अरे हुजूर जिसने बेबस लिखा हो, मुझे तो सरकार को बेबस कह दिया, वहाँ भी बोलते हैं बेबस कह रहे हो ना, तो तुम दिखा दो। अरे हुजूर कारी साहब ने फाइल दे तो दी। अरे कहाँ दे दी, ये तो मैं पूछ रहा हूँ तुम्हारे पाप दे दी। अरे हजरत आप हम लोगों को बुरा बोल दीजिए, गाली दे दीजिए, कोई हमें दिक्कत, लेकिन जो सरकार को बेबस कह रहा हुजूर उसका बायकॉट कर दीजिए स्टेज से। गाली तो तुम दे रहे हो, मैंने तो गाली तुम्हें दी। माज़ अल्लाह रब्बिल आलमीन, हुजूर मेरी औकात क्या आप आकाज़ादाओं को कुछ बोलूं? हाँ नहीं तुम आकाओं को सब बोल सकते हो तुमको। कहाँ हुजूर एक लफ्ज नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो सरकार तादु शरिया से मुरीद हूँ। कहाँ से तुम पढ़ के आए हो, उन्होंने तो गाली दी आज ही दी है। कहाँ दे रहे हैं हुजूर, अल्लामा का मसला अब तक क्लियर नहीं हुआ। तो वहाँ से पढ़ के आए हो तो वहाँ के लोग तो गाली देते ही हैं। अच्छा हुजूर एक बात बताइए, 8 साल से मसला चल रहा है, 7 साल से गयास मियां रद्द कर रहे हैं, अब आप बताइए उलमा किताब को सर्च करेंगे या पब्लिक करेगी? अरे जब तुम ये कह रहे हो कि तुम्हारे पास किताब है, हाँ दे रहे हो कर दोस्त। हुजूर मैंने मेरी जितनी औकात है मैं उतना ही तो कर सकूंगा हुजूर, अब आपको मैंने इस चीज़ का बता दिया है। अब आला सरकार को जब पता चला, आला सरकार ने खुद रिसर्च करी ना किताबों की, किताबें मंगवाई अपने मुरीदीन से, अपने खलीफाओं से, तो हुजूर आप भी मंगवाइए, आपकी जिम्मेदारी है, आलिम हम आवाम है, हम तो आप ही से सीखेंगे ना। मैंने किताब कोई नहीं देता हुजूर। अच्छा आप ये बताइए मैं कहाँ पर आऊँ किताब पोस्ट करूँ? बताइए, मैंने जामेतु रजा के उस पर वेबसाइट पर इतने सवाल भेज दिए, 19 से 20 सवाल, लेकिन एक रिप्लाई नहीं आया हुजूर। अरे भाई कैसे मान लो, एक भी सवाल नहीं आया? अरे अल्लाह की कसम खाकर बोल रहा हूँ, अल्लाह इस वक्त मुझे मौत दे दे अगर मैं झूठ बोल। सैयद हुसैनी का मैनामा छपा हुजूर, जो मैगजीन छपती है 6 महीने में एक बार, उसमें तथीर थानवी का रद है सैयद हुसैनी मियां ने किया, अब आप बताइए। तो हुजूर जब आपने सारी चीज देखी तो हुजूर फैसला क्यों नहीं लिया गया उस पर, उसको लात मार के भगाया क्यों नहीं, जिसने नबी को बेबस कहा हुजूर? अरे हुजूर किसी को बुलाने या ना बुलाने की जरूरत क्या, अगर वो नहीं आते हैं उनके हो जाने, लेकिन हुजूर आप तो अपना जिम्मा हक अदा कर दे। अरे हशमती सुन तू। अरे हुजूर मैं हशमती नहीं हूँ हुजूर, अल्हम्दुलिल्लाह मोहम्मद ही हूँ जी। हजरत बुलवाया जब ये हुआ तो हजरत ने बुलवाया, हजरत ने बुलवाया कि आप आइए यहाँ पर और आपके पास जो इबारतें हैं वो सब लेके आइए, और तहसील को बुलाया गया है, आप आइए। अच्छा मैं सोचूंगा समझूंगा देखूंगा और काम को बताऊंगा, और काम को कर लिया फोन बंद। ऐसी तो कोई बात भी नहीं है सर, लेकिन वो कुछ भी करे मुझे उनकी मतलब नहीं हुजूर, अगर वो गलत करेंगे तो उनकी गिरफ्त होगी, लेकिन जो नबी को बेबस कहे उसके ताल्लुक से जब शोर हो चुका है तो उसे रजवी की जीनत कैसे बन रहा है वो मौलवी? ऐसे बनेगा जब तक के साबित नहीं होगा। अरे हुजूर तो साबित, अच्छा तो आप ये साबित कर दीजिए हुजूर कि उसने नहीं लिखा हुआ, आप सर्च तो करें उसकी दरमियानी उम्मत किताब है, 1 लोग नहीं 1 लाख लोग बोल रहे हैं हुजूर। तो तुम भेज दो ना 1 लाख लोगों में, तो तुम एक हो अकेले, तुम भेज दो किताब को। मैं भेज दूँ किताब को? रजिस्ट्री नहीं करो किताब को, सारी दुनिया की बातें कर लोगे लेकिन रजिस्ट्री नहीं करोगे। हाँ तो बताइए कहाँ पर भेजूँ? चलिए अल्हम्दुलिल्लाह मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा, चंदा करे किताब भेज दूँ आपके पास।
अच्छा चंदा करके तुम। लेकिन हुजूर अल्हम्दुलिल्लाह आप खरीदेंगे नहीं उसको हुजूर किसी किताब से, इतने स्टॉल लगते हैं किसी भी स्टॉल से खरीद लें हुजूर आप। 25 रुपए तुम्हारे खर्च हुजूर मेरे 25 खर्च होंगे आपके 1 रुपए खर्च होंगे।